मुझे जितना दर्द मिला उन दर्दों को मैंने अल्फाज दे दिया। जो होता है अच्छे के लिए होता है, और इस बात का मुझे आज एहसास हुआ। आज जब मैं पीछे देखता हूँ अपनी बीती हुई जिंदगानी, तो खुशी होती है मुझे थी मेरी ऐसी कहानी। हाँ, मैं अभी अपनी मंजिल पर नहीं पहुंचा, मैं जानता हूँ, पर यही आग मेरा सहारा बनेगी मेरी मंजिल तक मुझे पहुंचाने में, जो बरसों पहले लगी थी मेरे दिल में। इस आग में मैं बहुत जला हूँ, पर इससे अब दिल का सुकून और आंखों की ठंडक बना लूंगा।